हेलो दोस्तों, रिता की रसोई में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ गार्लिक ब्रोकली। स्नैक्स के लिए बहुत अच्छा है। ब्रोकली के फ्लोरेट्स मैंने कट कर लिए हैं। फ्लोरेट्स को हम आराम से निकालेंगे। इसी तरीके से कट किया जाता है ताकि वो टूटे नहीं, बिखरे नहीं। और इसको मैं फुल बॉइल्ड वाटर में 5 मिनट के लिए डिप कर दूँगी। 5 मिनट डिप होने के बाद इसको मैं ट्रांसफ़र करूँगी आइस कोल्ड वाटर में। इससे इसका कलर मेंटेन रहता है। तो हम आइस कोल्ड वाटर में भी इसको 5 मिनट रहने देंगे और उसके बाद मैं लूँगी एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैं डाल लूँगी थोड़ा-सा ऑयल और उसमें मैं डाल दूँगी बारीक कटा हुआ लहसुन। उसको हल्का-सा फ्राई कर लूँगी और मैं इसमें डालूँगी चिली फ्लेक्स और हल्का-सा नमक और पिसी काली मिर्च, बहुत थोड़ी-सी। उसके बाद ब्रोकली के फ्लोरेट्स मैं पानी में से निकाल कर और इसमें डालकर अच्छे से फ्राई कर दूँगी। थोड़ी देर चलाने के बाद इसको ढककर रख देंगे ताकि ये अपने स्टीम में ही बॉईल हो जाए थोड़ा अच्छे से। ज़रा-सा मैंने और इसमें नमक डाला है। और हल्का-सा चला दिया है नमक डाल के। ढक कर के 5-7 मिनट के लिए रखेंगे तो हमारी ब्रोकली रेडी हो जाएगी।